ସୁପ୍ରଭାତ। ମୁଁ ଗତ ପିରିୟଡ଼ରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସଂଶ୍ଳେଷିତ ତନ୍ତୁ ବିଷୟରେ ପଢ଼ାଇଥିଲି। ସଂଶ୍ଳେଷିତ ତନ୍ତୁ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ ନା, ବିଭିନ୍ନ ରାସାୟନିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟାରୁ ବିଭିନ୍ନ ଯୌଗିକକୁ ସଂଗଠିତ କରି ଯେଉଁ ତନ୍ତୁ ସୃଷ୍ଟି କରାଯାଏ, ପ୍ରସ୍ତୁତ କରାଯାଏ, ସେଇ ତନ୍ତୁକୁ ଆମେ ସଂଶ୍ଳେଷିତ ତନ୍ତୁ ବା ସିନ୍ଥେଟିକ୍ ବୋଲି କହୁ। କ'ଣ କହୁ? ସଂଶ୍ଳେଷିତ ତନ୍ତୁ ବା ସିନ୍ଥେଟିକ୍ ବୋଲି କହୁ। ସଂଶ୍ଳେଷିତ ତନ୍ତୁ ବା ତାକୁ ସିନ୍ଥେଟିକ୍ ବୋଲି କହୁ। ଠିକ୍ ଫାଇବର ନା, କ'ଣ କହିବାକୁ? ସଂଶ୍ଳେଷିତ ତନ୍ତୁ ବା ସିନ୍ଥେଟିକ୍ ଫାଇବର ବୋଲି କହୁ। ଏଇଟା ଆମେ ଗତ ଦିନରେ ପଢ଼ିଥିଲେ, ଯେମିତିକି ନାଇଲନ୍, ରେୟନ୍, ପଲିଷ୍ଟର, ତାପରେ କ'ଣ ଆସିଲା, ନାଇଲନ୍, ରେୟନ୍, ପଲିଷ୍ଟର, ଏକ୍ରିଲିକ୍ ଭଳି ଇତ୍ୟାଦି ତନ୍ତୁକୁ ଆମେ ସିନ୍ଥେଟିକ୍ ଫାଇବର ବା ସଂଶ୍ଳେଷିତ ତନ୍ତୁ ବୋଲି ଆମେ କହୁ ନାହିଁ। ତ ଏ ସଂଶ୍ଳେଷିତ ତନ୍ତୁ ତିଆରି ବସ୍ତ୍ରକୁ କ'ଣ କହୁ? ପଲି ବସ୍ତ୍ର ବୋଲି ଆମେ କହୁ ବା ପଲି ଫ୍ୟାବ୍ରିକ୍ ବୋଲି ଆମେ କହୁ, ହେଲା, ପଲି ଫ୍ୟାବ୍ରିକ୍ ବୋଲି ଆମେ ଏହାକୁ କହୁ। ତାହେଲେ ଏ ପଲି ଫ୍ୟାବ୍ରିକ୍ ଉପରେ ଆମେ ଏହି ବସ୍ତ୍ରଟିକୁ ଦେଖୁଛ, ଏଇଟା କେମିତି ଦୁଶି ନାହିଁ, ଚକ୍ଚକ୍ ଦୁଶି ନାହିଁ, ହାଲକା ମଧ୍ୟ ଅଛି, ଏହାର ଓଜନ ମଧ୍ୟ ହାଲକା କମ୍, ସୁନ୍ଦର ବି ଦେଖାଯାଉଛି ନାହିଁ, କ'ଣ ଦେଖାଯାଉଛି, ସୁନ୍ଦର ବି ଦେଖାଯାଉଛି। ତାହେଲେ ଏଇ ବସ୍ତ୍ରଟି କେଉଁଥିରୁ ତିଆରି ହେଇଛି ଜାଣିଛ? ଏଇ ବସ୍ତ୍ରଟି ରେଶମରୁ ତିଆରି, ତାକୁ ପାଟ ବା ରେଶମ ବୋଲିକି କୁହାଯାଏ। ତୁମେ ଜାଣିଥିବ ଏହି ରେଶମ କପଡ଼ା ଅତି ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଏ। କ'ଣ ଦେଖାଯାଏ? ସୁନ୍ଦର, ହାଲୁକା, ବିଭିନ୍ନ କଲର୍ ମଧ୍ୟ ଇଏ ଦେଖାଯାଏ, ବିଭିନ୍ନ ରଙ୍ଗର ମଧ୍ୟ ଇଏ ରହିଥାଏ, ପତଳା ବି ଥାଏ, କ'ଣ ଥାଏ, ପତଳା ବି ଥାଏ, ପତଳା ପିନ୍ଧିବାକୁ ଭଲ ଲାଗେ। ତେଣୁ ଲୋକମାନେ ସାଧାରଣତଃ ଏହି ବସ୍ତ୍ରକୁ ଅଧିକ କିଣିବା ପାଇଁ ଆଗ୍ରହ କରନ୍ତି। ଏହି ବସ୍ତ୍ରର ମୂଲ୍ୟ ଅଧିକ ହୋଇଥାଏ, ବହୁତ ହୋଇଥିବା କାରଣରୁ ଏହାକୁ ଧନୀ ଲୋକମାନେ ବା ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଅର୍ଥ ଅଭାବ ନଥାଏ, ବହୁତ ପଇସା ଥାଏ, ସେମାନେ ଏହି ବସ୍ତ୍ରକୁ ପିନ୍ଧୁଥିଲେ ବା ଏହି ବସ୍ତ୍ରକୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରୁଥିଲେ, ତେଣୁ ସେମାନେ ପିନ୍ଧୁଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ଗରିବ ଲୋକମାନେ ଏହି ବସ୍ତ୍ରକୁ ପିନ୍ଧି ପାରୁନଥିଲେ, କାହିଁକି ନା ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଅର୍ଥାଭାବ ଥାଏ, ପଇସା ନଥାଏ, ତେଣୁ ଏତେ ଦାମିକା ବସ୍ତ୍ର ସେମାନେ ପିନ୍ଧି ପାରନ୍ତି ନାହିଁ। ତ କେମିତି ଗରିବ ଲୋକମାନେ ପିନ୍ଧିବେ? ଏହି ବସ୍ତ୍ର ପ୍ରସ୍ତୁତି ପାଇଁ ବୈଜ୍ଞାନିକମାନେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରଚେଷ୍ଟା ସବୁ କଲେ, ବିଭିନ୍ନ ଚେଷ୍ଟା ସବୁ କଲେ, କିନ୍ତୁ ଏଇଭଳିଆ କପଡ଼ା କିନ୍ତୁ ଆମେ କୃତ୍ରିମ ଉପାୟରେ ତିଆରି କରିବୁ। ଏହି ବସ୍ତ୍ର ଉପରେ ଯେତେବେଳେ ବୈଜ୍ଞାନିକମାନେ ଚେଷ୍ଟା କଲେ, ଆମେ କେମିତି ଏଇ ରେଶମ କପଡ଼ା ଭଳିଆ ସୁନ୍ଦର କପଡ଼ା ତିଆରି କରିବୁ, ବୈଜ୍ଞାନିକମାନେ ଲାଗିଗଲେ। ଉନବିଂଶ ଶତାବ୍ଦୀର ଶେଷ ଆଡ଼େ, ଆଡ଼କୁ ବୈଜ୍ଞାନିକମାନେ ଗୋଟିଏ ତନ୍ତୁ ବାହାର କଲେ, ସେ ତନ୍ତୁର ନାମ ହେଲା ରେୟନ୍। ତନ୍ତୁର ନାମ କ'ଣ ହେଲା? ରେୟନ୍। ଆମେ ଏଇ ରେୟନ୍ର ବିଷୟରେ କେମିତି ଏଇଟା ହେଲା ୟା ବିଷୟରେ ଆମେ ଟିକେ ଦେଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ରେୟନ୍ ତନ୍ତୁ କେବେ ବାହାରିଲା? ଉନବିଂଶ ଶତାବ୍ଦୀର ଶେଷ ଆଡ଼କୁ,
वैज्ञानिक माने बहुत चेष्टा करले ते किमिति एटा को हमें बाहर करबा त से को कले ना कतक नरम गच्छर नरम गच्छर काठ संग्रह करले को कले नरम गच्छर काठ तो कोळिया गच्छ थिवो से गच्छर काठ को संग्रह करले ए काठ को खंड खंड करले छोटो छोटो खंड करले ए काठ संग्रह करले संग्रह करी एहा को कोन करले ना छोटो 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 खंड रे प्रस्तुत करले परिणत करले परिणत करले एवं ए छोटो छोटो खंड को नेकी यंत्र सहायता रे याकू पूरा मंड करे काठ मंड प्रस्तुत करे कोन कहला को काठ मंड प्रस्तुत करे काठ मंड प्रस्तुत करे तो कले ए काठ मंड को हमें वुड पॉप बोली कहो कोन कहो वुड पॉप हेल्प आ को कोन कहो ए काठ मंड को वुड पॉप बोली हमें कहो ता काठ मंड रे तो काठ मंड तयारी करले काठ मंड रे केतक अशोधित पदार्थ सब रह गेला कोन अशोधित पदार्थ माने देखो काठ गंडी रे विभिन्न पोक जगत थिबे विभिन्न प्रकार रो पदार्थ ता भीतर रहितबो त ताको त मंड तयारी करले सेतर विभिन्न प्रकार अशोधित खराब पदार्थ सब रह जायते त अशोधित सेलुलोज सेलुलोज माने मु कहितली गत थरो सेलुलोज माने ग्लूकोज रु तयारी ए सेलुलोज होइता जो बकलाटा गछर बकलाटा बा बाया कोन त से सेलुलोज अशोधित सेलुलोज को विभिन्न रासायनिक प्रतिक्रिया रे विभिन्न रासायनिक प्रक्रिया गडाई से अशोधित सेलुलोज को बाहर करले एवं बाकी जो विशुद्ध सेलुलोज रहला से विशुद्ध सेलुलोज रु एक सूक्ष्म तंतु गोटे बाहर सूक्ष्म तंतु बाहर सेही तंतु चकचक कला सुंदर देखा गला आउ हल्का मध्य रहला तो सेही तंतु र नाम देले रेयन कौन नाम देले रेयन ए रेयन की कृत्रिम प्राकृतिक रेशम थारु सुंदर देखा गला ताबलिया पतला हल्का चकचकला एवं एतरे विभिन्न रंग मध्य देहेला तेनो एहा सस्तारे मिलिला कहा थारु मिलिला एहा सस्तारे मिलिला कृत्रिम प्राकृतिक रेशम थारु ए रेयन ता सुंदर सस्तारे मिलिला एवं एहा को मध्य गरीब लोक माने व्यवहार करि पारिले तेनो एटा गोटे सफलता कहले ताला बर्तन में रेयन तंतु विषय रे आमाडिले पुणी वैज्ञानिक माने परीक्षा कर देखिले जे 100% रेयन कपड़ा 100% माने 100% रेयन सूता रे तयार हेतिबा रेयन सूता रे पा तंतु रे तयार होइतिया वस्त्र तयारी होइतिबा वस्त्र अपेक्षा अपेक्षा जदि अपेक्षा जदि रेयन सहित रेयन सह कप्पा सूता मिश्रित वस्तु को तंतु रु वस्त्र तयारी करा जाय तबे या थारु एटा अधिक शक्त रहला एवं दीर्घस्थायी रहला बहुत दिन पर्यंत रहला सुंदर भी देखा गला तेणु से माने कौन कले ना ए रेयन कपड़ा सहित विभिन्न प्रकार तंतु को मिसेकि से सब रेयन कपड़ा प्रस्तुत कले कौन रेयन सहित कपा मिसेले कपा सूता मिसेले हला एतर विभिन्न वस्त्र तयारी कले सेंती रेयन सहित उल मिसेले उल मिसे के तुम कपड़ा तैयारी कले एमती विभिन्न प्रकार पदार्थ सहित मिसेकि रेयन वस्तु बा रेयन कपड़ा सब तैयारी करा गला तो ए रेयन वस्त्र
उपयोगिता परे देखिबा का परे रेयन वस्त्र रो उपयोगिता परे आमे देखिबा रेयन सुता त कपास सुता को विषय काकू रेयन सह कपास सुता विषय का सुत कपास सुता विषय जो वस्त्र तयार करे कोन कोन सगडा सब नायकला धोती हला कोन एकला धोती साड़ी सूट पैंट शर्ट फ्रॉक इत्यादि कौन ये रेयन आ कपास ता मिसेगिरी ये वस्त्र त्याग अर्थात ये अधिक दिन दीर्घस्थायी बा बहुत दिन पर्यंत ता लास्टिंग करे शीघ्र नष्ट हुए नहीं हां तनो रेयन सुता को कपास सुता सुता मिसेगिरी ये वस्त्र त्याग कला आ ये वस्त्र त्याग कले ये हटा तो लोचा कोचा मध्ये होब नै हां सहदर सफा हे जीवो हला तनो ता परे असला ए जो रेयन वस्त्र रो कोन आपत्ति रहला ना डोर कर्टन जो आमे झरका किबा तियरे घर आगर लगो रेयन वस्त्र कोनची ना आमे झरका कबाट र स्क्रीन कोन स्क्रीन हला झरका कबाट र स्क्रीन आमे जो तयार करछे जो डोर स्क्रीन जो कहू ताको डोर स्क्रीन चादर चादर ए सब गुड़ी का आ आउ ता तो सेज तकिया खोल सेज तकिया खोल इत्यादि कौन ए रेयन रु तयारी करा रेयन वस्त्र रु तयारी करा गला समिति हमें ये गला धोती साड़ी कपास सूता मिश्रित रेयन रु समिति रेयन सहित ऊन मिसागला ऊन ऊन मिसेले एतर कोन तयार गला ना कारपेट कारपेट हां कोन सुटेला कारपेट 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 माने हम जो गालीचा बोलतो गालीचा उडे तक आपण बोलतो गालीचा गालीचा हे आमे घर चट्टाना रे पकेई थाउ गालीचा ए कारपेट कोडा रेयन आउ ऊल मिश्रित पन्नारु तयारी सिते रेयन सुतारु गज कपडा गज गज कपडा कोण ना गज कपडा आमे जो किथि माड हे गेला परे जो बैंडेज पड़े बैंडेज दिया जाए पुला देकर तापर कोना बुडा जाए ताको गज कपड़ा बोलकर कुआ जाए तो ए गज कपड़ा कोड़ रेम सुतारो तैयार करा जाए ए गज कपड़ा साधारणत कपास सुतारे तैयार गज कपड़ा अपेक्षा ए रेम सुतारो तैयार गज कपड़ाटा भलो कारण कपास सुतारे तैयार गज कपड़ा गुड़ी को कोणपना घारे लागि जवर संभावना ताको बाहर कर लो कष्ट होई किंतु रेम कपड़ा रे तैयार हेतवा गज कपड़ा ये सहज रे बाहर जाए तो ये थिला मरो रेयन रो सुतारो गज कपड़ा आउ कारपेट गालीचा इत्यादि इत्यादि तयार कर जाए सेमिति रेयन कपड़ा रो बा रेयन तंतु रो आउ कोन तयार करा जाए ना मोटर टायर गाड़ी मोटर जो मोटर टायर होस पाइप होस पाइप माने तो पानी तमे देखियो जो मुनिसिपल ट्रैक्टर आसी आळु को ते पानी पाइप रे गोटे लोक माने पानी दउची पाइप दा जो तो पानी आसी ताको होस पाइप बोलकरी कुआ जाय से होस पाइप कन्वेयर बेल्ट इत्यादि कोन एही रेयन रु तयारी करा जाय कोनला मोटर टायर होस पाइप कन्वेयर बेल्ट आदि ए तेरु तैयारी करा।